नमस्कार मित्रों, आप सभी का हेल्थ गिफ्ट चैनल में हार्दिक स्वागत है। क्या आप सर्दी, खांसी, कफ, सामान्य ज्वर, बुखार से परेशान रहते हैं? यदि आप ऐसी बीमारी से परेशान हैं तो आइए हम आज आपको एकदम सरल सामान्य घरेलू चिकित्सा बता रहे हैं। औषधि के सेवन से आप अपने घर पर ही स्वस्थ हो जाएंगे, लेकिन औषधि सेवन से पहले किसी कुशल वैद्य से सलाह अवश्य ले लें। तो आइए हम आपको औषधि के बारे में बता रहे हैं। पीपल के चूर्ण को शहद के साथ मिलाकर चाटने से सर्दी, खांसी, कफ तथा सामान्य ज्वर ठीक हो जाता है। इसका प्रयोग करें तथा बेल आइकन दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।